अच्छा इंटरिम पीरियड कितना होता है? बोला जो भी 1 साल से कम का पीरियड आप मान रहे हो, 6-6 महीने मान लो, 3-3 महीने मान लो, 4-4 महीने की 3 स्लॉट मान लो, सारे इंटरिम पीरियड हैं। अब 2 एक्सेप्शन है, लेकिन कौन कौन से? अगर आपने इनकॉर्पोरेशन किया कहीं बीच में साल के, तो वहां से लेकर ईयर एंड तक जब रिपोर्टिंग करेंगे तो वो पूरे साल की रिपोर्टिंग ना होगी, लेकिन फिर भी उसे क्या कहेंगे? एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। ऐसे ही साल के शुरू से बीच में ही लिक्विडेशन में चली गई कंपनी, तो लिक्विडेशन की डेट तक जो रिपोर्टिंग करोगे वो पूरे साल की रिपोर्टिंग ना होगी, फिर भी उसे आईएफआर ना कहेंगे, क्या कहेंगे? एएफआर, एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग।